अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू द अनदर ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? आई होप मेरी वीडियोस आप लोगों को अच्छी लग रही है। वैसे तो काफ़ी बीच में गैप हो रहा है जिसमें मैं वीडियो नहीं ला पा रही हूँ। यार मैं रोज़ सोचती हूँ कि मैं वीडियो बनाऊँगी, ये नहीं बना पाती हूँ। फिर अभी भी हसन उठा है सोकर, तो मैं इंशाल्लाह डेली बनाने की कोशिश करूँगी। तो मैं जल्दी से अब खाना वाना बनाकर नाश्ता वाश्ता कर उसके बाद मुझे जाना है काम से, क्योंकि हसन की भी तबीयत सही नहीं है, तो उसको डॉक्टर के लेकर जाना है मुझे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं कहना चाहती हूँ, जो मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, और बेल आइकन दबा दें यार, ताकि जो मैं लेटेस्ट वीडियो अपडेट करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। अब मैं जल्दी से खाना बना लेती हूँ, क्योंकि मुझे खाना बनाने के बाद जाना है मार्केट से पहले मैं डॉक्टर के जाऊँगी, क्योंकि मुझे हसन को दिखाना है। हसन की तबीयत 2-3 दिन से ठीक नहीं है। यस, अच्छा, तो इसको 2 दिन से नज़ला इतना हो रहा है, काफ़ी नज़ला हो रहा है, खांसी भी बहुत हो रही है, तो मैं इसको डॉक्टर के लेके जाऊँगी। अब इवनिंग में ही बैठते हैं वो डॉक्टर जिनके हम दिखाते हैं ज़्यादातर। तो बस मैं खाना बना के जल्दी से डॉक्टर के जाऊंगी, उसके बाद मैं मार्केट जाऊंगी, क्योंकि मुझे 2-3 कुर्ते ख़रीदने हैं। और हाँ, एक और चीज़, चलिए मैं ब्लॉग के एंड में आपको दिखाऊंगी वो। अच्छा बेटे, मैंने आज मीशो से एक और सेट मंगाया है कुर्ते का, तो वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। वीडियो में एंड तक बनी रहिएगा। अब मैं जल्दी से खाना बना लेती हूँ। मैंने हसन के फ्रेंच फ्राइज़ जो हैं वो बना लिए हैं, जल्दी से निकाल लेती हूँ। इधर मैंने कीमा चढ़ा रखा है, बस करिए। अब जल्दी से खिलाकर इसको फिर निकलती हूँ मार्केट। अब इसको निकाल कर इसमें मिलाऊंगी नमक वगैरह। अब इसमें नमक मिला देती हूँ। हसन, फ्रेंच फ्राइज रेडी है बेटे। कहाँ गए? मियोनी से खाओगे? केचप से खाओगे या मियोनी? जल्दी बोलो, फिर मैं बेटे मियोनी डालूं? ये डालूं वाइट वाली? क्या कर रहे हो? ये ट्विस्टर पे क्या करा तुमने? ये मुझे ऐसे परेशान करता है। क्यों डाला इस पे पाउडर? है, हो गया ये खराब। इसके लिए कोई नई बात नहीं है, मुझे रोज़ का काम है, मुझे ऐसे ही परेशान करता है। इसने मुझे इतना थका रखा है ना, बहुत ही ज़्यादा इसने मुझे परेशान कर रखा है। तो फ्रेंच फ्राइज खाओ जल्दी। मैं खिलाऊँ आपको? खांसी हो रही है तो मैं अब डॉक्टर के लेकर तो जाऊंगी। पहले आप फ्रेंच फ्राइज खाओ, फिर डॉक्टर के चल रहे हैं दोनों। फ़ोन देखकर खाना है, ठीक है तेरी। आजकल का बच्चों का बहुत गंदा वो है कि हमें कुछ भी खाना है, कुछ भी वो करना है तो पहले हमें फ़ोन देखना है। फ़ोन मैं आपको दे रही हूँ, फ़ोन ही देखना है। चलिए मैं इसको जल्दी से खिला देती हूँ, फिर आगे बताती हूँ आपको। ये इसके फ़ोन देखकर खाने का वो नहीं जाता कभी भी। लो बेटे खाओ जल्दी से, ये लो। हम लोग निकल रहे हैं हाइट के लिए।
हम लोग निकल चुके हैं डॉक्टर की दुकान से। अब मैं रिक्शा, ये न्यू खुला है, क्या नाम है इसका, असलम चिकन। ट्रैफिक कितना हो रहा है ना। हम डॉक्टर की दुकान से जा रहे हैं घर जा रहे हो ना, बता दो सबको जल्दी से, बाय कर दो। चलिए, अब ज़्यादा तो वीडियो नहीं बना पाई हूँ मैं, वीडियो मैं घर जाकर बनाऊँगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले। अब चलो घर पहुँचते हैं। क्या चीज़, घर जा रहे बेटे, घर। मैंने जो है मीशो से कुर्ता सेट ऑर्डर किया था, जो मुझे आज रिसीव हुआ है, तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसा आया। और बहुत ही कम रेट में, इतने का तो हम कच्चा भी नहीं लाते हैं, क्योंकि कच्चे भी हमें पता महंगे आते हैं, उसके बाद सिलाई वगैरह। तो ये बहुत ही सस्ता है और घर में पहनने के लिए बहुत अच्छा है। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसा है। अच्छा, इसका बस एक डिफरेंट था, इसका जो मुझे वीडियो में दिखा रहे थे तो सी ग्रीन था, तो और ये आया येलो है, तो वो ग्रीन सी ग्रीन नहीं है, वो हमें दिख रहा है सिर्फ, लेकिन वो है येलो ही कलर। ये देखिए, अच्छा है, लेकिन ये इसकी स्लीव्स, इसके दामन पे भी जो है वो देखिए इस तरीके से बेल लगी हुई है, लेकिन आया बहुत अच्छा है। मैं कभी आपको पहनकर भी दिखाऊंगी इसे। और ये है इसकी बॉटम कुर्ते की, ये देखिए बॉटम पर अच्छा खासा चौड़ा है, और बॉटम पे भी देखिए नीचे जो है वो बेल लगी हुई है इस तरीके से, बहुत अच्छा। सबसे अच्छा जो लगा मुझे इसका कंट्रास्ट में, दोनों शेड में इसका जो दुपट्टा आया है ना, मुझे ये बहुत अच्छा लगा और बहुत ही अच्छा है। इसका बहुत लाइट वेट है, लेकिन बहुत अच्छा है वेयर करने में। मुझे शिफॉन के दुपट्टे बहुत पसंद है, तो ये वेयर करने में बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए, और ये एक तो कंट्रास्ट में आया ना, दोनों शेड में दिया है ना, तो ये सबसे अच्छा है। और इतने कम रेट में तो ये बहुत ही अच्छा है। तो इसे देखकर मैंने और 2 पीस मंगाए हैं, एक पिंक और एक ब्लू। जब वो मुझे रिसीव होगा तो मैं वो भी आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इसका लिंक जो है मैं मेंशन कर दूंगी, तो आप लोगों को अगर अच्छा लगा तो आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इसका कुर्ता भी बहुत ही बढ़िया है यार। चलिए, मैं वीडियो को यहीं एंड कर रही हूँ अब, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।